Okay, students, welcome. Today we will start with IWT, sum of the numericals. Whatever, we will see one type of numerical today. Okay, the question over here is a city on 1.5 lakh population produces a sewage at the rate of 150 LC CPD, and the sewage treatment plant effluent has a BOD5 of 25 milligram per liter at 220 degree Celsius and a DO of 1.5 milligram per liter. The effluent is discharged into a stream having a flow of 5 meter cube per second and a velocity of 32 centimeter per second. The stream temperature remains unchanged at 20 degree Celsius. After the discharge of the effluent, the stream, which is 85% saturated with DO and has a BOD5 of 1.5 milligram per liter. A self-purification factor F is equal to 2.25 at 20 degree Celsius and K1 is equal to 0.1 per day. The saturation DO at 20 degree Celsius is 8.2 milligram per liter. Assume data necessary. Determine the value of initial DO deficient for a stream just below the point of plant discharge. The distance below the distance downstream at which DO is minimum, the magnitude of BC. This is a May 2014 question for 15 marks. We'll start the numerical. It is quite simple numerical. Okay, first of all, what is the saturation of DO? We'll see that. Okay, the saturation of DO is mentioned in the question, correct? You can see over here, I will mark this. You can see over here, the saturation of DO at 20 degree Celsius is 8.2, correct? तो यहाँ पे हम लोग ने गिवन में लिख दिया DO is equal to 8.2 बराबर. therefore DO for stream, correct, therefore DO for stream, therefore DO for stream is 8.2 milligram per liter, correct. now DO of stream is equal to 85 divided by 100 into 8.2. why 85, correct, as it is mentioned in the question, correct ना, that 85% of saturation, it is mentioned in the question. You can see over here 85% degree of saturation, therefore 85, whatever it is mentioned in the question, we will take that. So 85 divided by 100 into 8.2, because DO at 20 degree Celsius is 8.2, correct. therefore DO mix is equal to, this is the formula, correct, this is the formula which we are using. Okay, this is the formula, barabar, ye formula hai. Then this is the formula which we'll be using further. Okay, so we are just substituting the value. DO of water is 1.5, it is already mentioned in the question. You can see over here, but DO at 1.5 milligram dikh raha hai yahan pe. Okay, aage badhta hu. To qw apna kitna hai students, 1.74. kahan se hai, question mein diya hai. Question mein agar aap dekhoge yahan pe 1.74 question mein already mentioned hai, correct, dikh raha hai. Okay, अब देखो DO ऑफ सॉलिड्स कितना है, 6.97. ये कहाँ से आया, ये रहा स्ट्रीम का दिया ना, DO ऑफ स्ट्रीम्स, ये रहा DO ऑफ स्ट्रीम 6.97 एंड Q ऑफ S बराबर. तो अभी Q ऑफ S अपने को कितना दिया हुआ है, 5 दिया है, करेक्ट. बराबर, अभी देखो ओके हाँ, वी आर जस्ट सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ओवर हियर इन DO मिक्स. तो अपने को क्वेश्चन में ये वैल्यू सब्सिट्यूट जब किया हम लोग ने, करेक्ट, तो ये अपने को आंसर कितना आएगा, 5.5, करेक्ट ना. अच्छा क्वेश्चन आ रहा है कि सर ये क्यू एस कहाँ दिया है, क्यू ऑफ एस, देखो क्यू ऑफ एस ये रहा स्टोन, ये रहा 5 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड. दिखा ये क्या हुआ, स्ट्रीम का हुआ ना. देखो द एफ्लुएंट डिस्चार्ज इन टू अ स्ट्रीम हैविंग अ फ्लो ऑफ 5 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, करेक्ट. अब डी ओ तो आपको पता है क्वेश्चन में दिया हुआ है ना, डी ओ ऑफ स्ट्रीम इज 1.5 दिख रहा है, ये 1.5 दिया हुआ है क्वेश्चन में, डन. तो ये 1.5 आ गया. उसके बाद देखो क्या दिया है, डी ओ ऑफ वाटर, डी ओ ऑफ वाटर तो अपने को 1.5 क्वेश्चन में ही दिया था, दिखाया जस्ट आपको मैंने अभी, बराबर. डी ओ ऑफ वाटर भी दिया है अपने को, बराबर. और डी ओ ऑफ एस स्ट्रीम का ये रहा अपने को 8.2. हमने सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया और उसके बाद अपने को डी ओ ऑफ मिक्स आ गया, विच इज़ 5.5
मिलीग्राम पर लीटर। नाउ बीओडी, बीओडी का फॉर्मूला वापस से ये फॉर्मूला है स्टूडेंट्स, बराबर ये वापस से एक फॉर्मूला है, बराबर ये अपना फॉर्मूला है। तो अभी देखो स्टूडेंट, अभी इसमें जस्ट वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, क्यू डब्ल्यू कितना है 1.74 है, बराबर बी ओ डी ऑफ डब्ल्यू कितना है 25, बराबर ये कहाँ पे दिया है वापस देख लेते क्वेश्चन में। जब आप क्वेश्चन लिखोगे स्टूडेंट्स उसके बाद गिवन आप बहुत अच्छे से लिखना पड़ेगा तो ही आपका न्यूमेरिकल हो पाएगा, बराबर ये देखो बी ओ डी ऑफ 5 इज 25 मिलीग्राम पर लीटर दिखा यहाँ पे, बराबर ओके आगे बढ़ता हूँ मैं। हमने सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया इसके अंदर, क्यू एस ऑफ अपने को दिया था स्ट्रीम का 5 मीटर क्यूब पर सेकेंड, और बी ओ डी ऑफ ये दिया अपने को स्ट्रीम्स का कितना है हमने 1 लिया है, बराबर तो ये हमको सब कुछ दिया, बी ओ डी ऑफ मिक्स आ गया। ओके फर्स्ट स्टेप हमने क्या निकाला, डी ऑफ मिक्स निकाला, सेकेंड स्टेप हमने क्या निकाला, बी ओ डी ऑफ मिक्स निकाल लिया। आगे बढ़ूंगा मैं, नेक्स्ट वापस से एक फार्मूला आ जाएगा स्टूडेंट्स, थर्ड फार्मूला रहेगा अपने लिए ये, बराबर तो ये थर्ड फार्मूला क्या करेगा, इनिशियल डी ओ डिफेक्ट्स ढूंढेगा। तो उसका फार्मूला क्या है, डी ओ सेचुरेटेड माइनस डी ओ मिक्स, तो सेचुरेटेड देखो 8.2 माइनस 5.5, बराबर देखो 8.2 अपने को किधर दिया, ये रहा देखो सेचुरेटेड डी ओ दिख रहा है यहाँ पे सेचुरेटेड डी ओ, बराबर तो ये सेचुरेटेड डी ओ हो गया स्टूडेंट्स, बराबर ये सेचुरेटेड डी ओ है अपना, बराबर और ये अपना डिफिट डी ओ आया, तो उसके वजह से अपने को टोटल ये मिल चुका है, क्या मिला है ये रहा अपने को इनिशियल डी ओ डेफिशिट मिल गया है, डेफिशिट आया कितने का 2.65 मिलीग्राम पर लीटर। आगे बढ़ूंगा, ये एफ क्वेश्चन में दिया हुआ है, कहाँ दिया दिखा देता हूँ मैं आपको, देखो ये रहा दिखा एफ एट 20 डिग्री सेल्सियस, वॉट इज एफ, एफ इज प्यूरिफिकेशन फैक्टर। आगे बढ़ूंगा मैं, अब उसके बाद ओके एफ दिया हुआ है प्यूरिफिकेशन फैक्टर, अब उसके आगे देखो अपने को क्या ढूंढना है, क्रिटिकल ये डिस्टेंस ढूंढना है, तो हमने एफ के वन और एलो मिक्स लिख दिया है, लिक्विड मिक्स लिख दिया हमने, अब क्रिटिकल डिस्टेंस ढूंढना है एक्स सी, तो एक्स सी इज इक्वल टू वी सी इंटू एल सी, ये फॉर्मूला है अपना, बराबर अब मैं आगे बढ़ूंगा, तो एक्स सी इज इक्वल टू वी सी इंटू वन अपॉन के वन एफ माइनस वन लॉग टू द बेस टेन एफ माइनस एफ ब्रैकेट ओपन एफ माइनस वन इंटू एफ माइनस एल इंटू डी ओ अपॉन एल मिक्स इंटू 24, बराबर विल सब्स्टिट्यूट ऑल दी वैल्यू, बराबर तो देखो ये पूरा टर्म ये जो इधर से इधर तक दिख रहा है, दिस टर्म इज नोन एज एल सी, ये जो एल सी दिख रहा है क्वेश्चन में, ये एल सी ये वाला ये पूरा ये फार्मूला है एल सी का, करेक्ट है, किसका फार्मूला है, एल सी का फार्मूला है, विल जस्ट सब्स्टिट्यूट ऑल दी वैल्यू ओवर हियर। तो देखो अभी देखो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूँगा, के वन, के वन कितना है क्वेश्चन में 0.1 है पर डे दिख रहा है 0.1, एफ माइनस वन एफ कितना है 2.25 है माइनस वन, बराबर एल कितना है 0.32 है, बराबर ये एल है 0.32 है, लॉग टू द बेस 10 एफ 2.25 माइनस 2.25 एफ माइनस देखो वापस से 2.25 माइनस एल, एल कितना है 0.32 करेक्ट इंटू डी ओ 2.65 इंटू 8.32 इंटू 24, हमने सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया तो हमको इधर से क्या मिल गया एक्स सी विच इज 9, बराबर ये अपने को 9 आ गया है, बराबर अभी एल सी इज इक्वल टू एक्स सी अपॉन 24 डी सी, वाई 24 बिकॉज पर डे में कितने आवर्स रहते हैं 24 रहते हैं, करेक्ट तो वी आर जस्ट सब्स्टिट्यूट विद द वैल्यू, तो हम लोग को एल सी आ गया इन टर्म्स ऑफ डे। अब आगे पढ़ूंगा मैं, क्रिटिकल डिस्टेंस वापस से ये फॉर्मूला है, ओके तो यहाँ से अपने को क्या मिल जाएगा स्टूडेंट्स, देखो डी सी मिल गया अपने को, करेक्ट डी सी की वैल्यू मिल गई। अब लास्ट स्टेप क्या है अपने को, मिनिमम डी ओ ढूंढना है, तो मिनिमम डी ओ के लिए हम क्या करेंगे, डी ओ सेचुरेट माइनस डी ओ डी सी, तो सेचुरेटेड अपना 8.2 था, डी सी ये किया, काफ़ी ईजी सम है 15 मार्क्स का, जस्ट अगर आप देखोगे 4 फार्मूले का गेम है, 1 एक ये इसको भी फार्मूला बोल देता हूँ मैं, करेक्ट 2 3 4 5 3 और ये 2 5 2, बराबर टोटल 5 फॉर्मूले का गेम है, क्वाइट इजी न्यूमेरिकल है, एक बार सिर्फ आप नोट डाउन करो यू विल इजीली अंडरस्टैंड द न्यूमेरिकल, इट्स क्वाइट सिंपल न्यूमेरिकल। ओके थैंक यू।